अगर आप गार्डनिंग बिगनर्स हो और बालकनी में गार्डनिंग करते हो तो आपके लिए परफेक्ट ऑप्शन है कॉलियस। वेल ड्रेन्ड सॉइल में सेमी सेड एरिया में बहुत आसानी से चलता है। कटिंग से आप ढेर सारे प्लांट इसके नए बना सकते हैं। नीचे वाली लीव्स को तोड़कर सॉइल में लगा दीजिए। बस ध्यान रखें कोई भी लीव सॉइल से टच नहीं होनी चाहिए और 8 से 10 दिन में नई कटिंग तैयार हो जाएंगी और कलर्स इतने प्यारे हैं कि फूलों की कमी महसूस नहीं होगी।